नमस्कार। न्यूज फर्स्ट से मैं प्रिया कुमार। आज हमारी न्यूज फर्स्ट की टीम आपको एक ऐसे व्यक्ति का हुनर दिखाने जा रही है जो लगभग 72 प्रकार के घुंघरुओं की आवाज अपने जबान से निकालते हैं। उनके गीत संगीत को सुनकर आपको सभी पुराने गीत, पुरानी फिल्में, उन सभी की आवाजें उनके घुंघरुओं की साज में सुनाई देंगी। ये जो कलाकार हैं ईशान भारती, इनकी आवाज शबनम की तरह आपके दिल को छू लेती है। आइए देखते हैं घुंघरुओं की आवाज में ईशान भारती का ये सुरीला सफर। कोई साथ में घुंघरू है, इसमें पायल जो औरतें पहनती हैं। घुंघरू की आवाज और पायल की आवाज में फर्क है। बहुत बहुत शुक्रिया। तुम आए, बड़ी मेहरबानी। सूखे धानों में पड़ गया पानी। कोई बात नहीं, इस हाथ में घुंघरू, इसमें पायल जो औरतें पहनती है। फर्क देखें। और पायल देखिए तिलक जी, घुंघरू और पायल। मंदिर में देवी जा रही हैं कैसे? पायल पहन के। और जब दूर चली जाती है आवाज कैसी लगेगी? ठीक है। पग घुंघरू बांध भी ना नाची थी, इसमें घुंघरू कैसे बजे थे देखिए। मोहे आई न जग से लाद हो गए। इधर से आवाज आ रही है कि या तो तबले में घुंघरू है या बेंजो में घुंघरू। दोनों हाथ उठा के रखो अपने, दोनों एक साइड में। बगैर सांस के घुंघरू बजा रहा हूं आपका डाउट खत्म करने के लिए। तिलक जी, फिर दोबारा से। जुगलबंदी किसे कहते हैं जरा देखें। ये देखो क्या
दोबारा चलो एक बार और चलो, एक बार और, तुम्हें मेरी जान की कसम। ना तो तबले की याद आती है, ना वैलन की याद आती है, इनकी कमर तो देख के हेलन की याद आती है। ऐसी नाचती होगी वो भी। ऐसे ही देश और दुनिया की खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ फर्स्ट के साथ।